वालेकुम भाईजान, क्या हाल चाल है? ठीक हो? मिले हैं आज हम आपको अपने नए व्लॉग के साथ। मेरा नाम है फैजान कमर और इसका नाम है बेनज़र। पिछली वीडियो में भी हम यार ये तूने क्या पकड़ा हुआ है यार ये क्यूब है, तुझे नहीं पता? क्या नाचो हम गर्मियाँ बड़ी हैं इसलिए अंदर बैठ के क्यूब सोल्व करेंगे। भैया हमें आप बता सकते हैं कि ये क्यूब किस तरह सोल्व होना है? हम यार तो बड़ा मुश्किल यार, बहुत ज़हन वाला काम है, बड़ा मुश्किल काम है। नहीं यार होना ये यार, हो ही जाएगा ओ यार, भाई तू कितना एडा भी नलायक है, तू मैथ दा पेपर दे नहीं सकता, क्यूब सॉल्व किवें करेगा? अरे कहना क्या चाहते हो? सरकारी ला के यार है वेना ਇੱਥੇ लगना है। मैंने दस्से ना जरा किवें आएगा ਇੱਥੇ यार है हुन तेनू पता होवे यार। गाइस क्या आप मुझे बता सकते हैं कि ये जो व्हाइट वाला है ये ऊपर लगेगा इधर, तो ये किधर आएगा? ऐसे किधर आएगा? तो मजाक है क्या? इसको अगर नीचे करें तो ये इधर आ गया और इधर घुमाए तो इधर आ गया। अगर इसको हम इस तरह घुमा डालें तो ये देखो भाईजान हमारी ये फर्स्ट लेयर जो है ये बनने वाली है। तो किधर आ गए हम? ये देखो गाइस हमने ये व्हाइट वाला तो बना डाला वाह भाई है। वाह। ओ बाकी तो सारा खराब गया है यार। चीटिंग करता है तू। हाँ जी भाई ने पहली लेयर बड़ा औखे होके लंबे होके सोल्व कर ली, हुन देखो अगली लेयर सोल्व कर पाते नहीं या नहीं? ओ भाई कारी लांगे जिथे इतनी लंबी कर ली है। देख लेंदे होने यार, तू नहीं होनी, देखो यार तू नहीं होनी, देख एक मिनट देख लेंदे, चल चल एक देख लेंदे देखी जा उन्हें देखी जा भाईजान है वेखो होंदी भी बड़ी किधर गई? लव जल्दी कर यार, ऑडियंस वेट कर देती है यार, सबर कर जल्दी कर। और नहीं कंट्रोल नहीं यार, देखो नहीं होनी, खराब हो गया, अभी नहीं हाल देखो यार। सबर कर। एहे रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। इत्था भी तो नहीं सही किधर गई है? ए आ देखो भाईजान है वेखो, तुसी जरूर दसना कि मेरे को हो रही है या नहीं हो रही है। जीनियस वाह भाईजान वाह क्या सीन है। ए वेखो आस्ता हो आज ना ते होवे नहीं तेन मार बड़ी पैनी है। नहीं भाईजान की कमेंट गंदे कमेंट करन बड़े गंदे है भाई, गंदे कमेंट करने वाला नहीं है गया। देखो भाईजान मैं 2 लेयर कर ओ यार मैंने लगता हूं देखो तीसरी लेयर सोल्व कोई नहीं होनी है। मैं तेन दसते ही यार तू मेनू खरा मैं करा, तेरे को नहीं होनी। क्यों? तो तू कैमरा फाड़ ला ते बड़ी गल है, ते तू कहना लेयर चल ठीक है वे इन्होंने देखो आंदी है या नहीं? भाईजान वेखो आहिस्ता बनती पई है। किधर गई है? ए किधर गई है? किधर गई है? भाईजान पता नहीं करदा की पे उत्ते थल्ले के पीछे घुमाई जान दिया, पता तो है कोई नहीं इन्हों। ये की टेंशन नहीं लेनी। जीनियस बने हुआ यार। किधर गया? लब्बी जा किधर गया? और नहीं लबनी यार। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। उन्हें तानू वेखी बना के दिखांदा, तुसी कहना वा यार क्या बात है भाई, क्या बात है। तुसी क्या ही करते रह जाना वा, इंशाल्लाह मैं बना के रख देनी है लेयर। ए आ भाईजान देखो क्यूब मेरा होने लगा है सोल्व गया लगा होया अब भाईजान। अब हुणे जदों बन जाना ना ते तेरा मुंह इंज उड़िया रह जाना ना कि तू कहना कि बन गया। मस्त जोक मारा। भाईजान ए देखो बन गया क्यूब। हम 10 बन नहीं गया। ए वेख चेक कर, ओ वाह चेक करो भाईजान। ए वेख मजा आया। मैं सारा बना के रखता हूं। 10 यार तू उंज 10 तेन पता लग गया ना यार, टैलेंट छुपे यार बड़ा टैलेंट है तेरे, हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। बड़ा टैलेंट है। चेक करो भाईजान मैं क्यूब सारा सोल्व कर छड़िया है। अगर तुहानू मेरा क्यूब सोल्व करना चंगा लगा तो अगली वीडियो तो पिछली वीडियो सारियां लाइक कर दियो ताकि मेरा। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाए।